गुड मॉर्निंग अक्षर, थैंक यू फॉर प्लेसिंग योर ऑर्डर बिटकार्ट। मैं हूं मनीष, को फाउंडर बिटकार्ट नई दिल्ली राइट लाइन। आपका ऑर्डर मेरे पास आ गया है, 15,000 कुछ रुपए आपके आ गए हैं। उम्मीद करता हूं आप इस प्रोसेस को एंजॉय करेंगे। आपको लाइव दिखाएंगे हम पूरा। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि बिल बनने के बाद आप पेमेंट कर दीजिएगा ताकि मंडे को मैं डिलीवरी करवा दूँ इसकी। ये आपके प्रोडक्ट्स हैं अक्षर, i5 11600K। ये देखिए, मैं हमेशा जिंदगी में ट्रांसपेरेंसी में बिल्ड करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि सब आप एक बार वहां बैठ के देख लीजिए जो प्रोडक्ट्स हम यूज कर रहे हैं, ताकि आपको पूरा विश्वास हो जाए। आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम। ये सील्ड है आपका ग्राफिक कार्ड 3050 गीगाबाइट। ये आपका एक मदरबोर्ड है। एज पर द बिल मैंने बनाया है। बिल में आपको मॉडल नंबर, सीरियल नंबर मिलेगा। वारंटी एज पर द पेरेंट कंपनी आपको मिलेगी। B560 प्लस वाईफाई आसूस का बेहतरीन मदरबोर्ड आपने चुना है। 1 टेराबाइट की हार्ड डिस्क है साटा। ये आपकी रैम है XPD D60G 8GB की 8x2। ये आपके विंडोज जेन्युइन आपने देखिए, जेन्युइन है विंडोज 10 होम। ये आपका NVMe है, कितनी GB? 1 टेराबाइट है सब। ये आपका पावर सप्लाई आपने लिया है डीप कूल का 750 MV 2L। और ये आपका गेमिक्स का लिक्विड कूलर है 240 mm का ARGB। उम्मीद करता हूँ इस प्रोसेस को आप एंजॉय करेंगे और मैं इसको बना के बहुत जल्द